बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। वीवर्स, आज मैं आपको चिल्ड्रंस सिरप का मुकम्मल रिव्यू दूंगा जो हर किस्म की खुशक खांसी, बलगमी खांसी, ब्रोंकाइटिस और दमा के लिए बहुत ही मुफीद सिरप है। इसकी फार्मूलेशन में आईवी लीफ एक्सट्रैक्ट होता है। इसकी प्राइस की बात करें, एक पैक की कीमत 250 रुपये है। इसको खुराक की बात करें, एक चाय का चमचा दिन में 2 मरतबा खाना खाने के बाद इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके नुकसान की बात करें, आपको न्यूज़िया हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकती है, डायरिया हो सकता है। कॉन्ट्राइंडिकेशन की बात करें, हाइपर सेंसिटिविटी वाले लोग, प्रेगनेंट खवातीन, ब्रेस्ट फीडिंग खवातीन और 1 साल से कम उम्र के बच्चों को चिल्ड्रन सिरप का इस्तेमाल ना करवाएं। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरा यूट्यूब चैनल मेडिकोज इन्फो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।